हाय दोस्तों, कैसे हो आप? सबको स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में ड्यूक लवर्स। आज मैं आप सबको दिखाऊंगा विदाउट एग्जॉस्ट मेरे बाइक में साउंड कैसे आता है। मुझे तो पता है ना, बहुत बढ़िया साउंड आता है। आप सबको दिखाऊंगा कैसे साउंड आता है। और आज मैं आ गया मैकेनिक के दुकान में, और आप सब वीडियो के अंत तक देखते रहिए ना, तो साउंड पता चल जाएगा। और आप बाइक खरीदना चाहते हो ड्यूक बाइक, तो मैं सजेस्ट करूंगा ड्यूक 200 ही खरीदना। इस बजट के ऊपर ये बाइक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देता है। ইনকে বানা দেখবি